ओनिडा का एसी है, इसमें 8/22 गैस डाल रहे हैं। आप देख सकते हैं गैस कैसे डालते हैं, आराम से डालते हैं। सिलेंडर लगाते हैं, चार्जिंग लाइन लगाते हैं। गेज मीटर 75 रहना चाहिए इसमें। रिटर्न है, आप देख सकते हैं रिटर्न कितना अच्छा आ रहा है। पानी भी एकदम पूरा अच्छे से गिर रहा है। हेलो गाइस, फॉलो करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए आपको अच्छा लगा तो।